दोस्तों घर को साफ़ करने के लिए तो हम बड़े वाले वैक्यूम क्लीनर यूज़ करते हैं, बट कैसा हो अगर आप उसी की ज़रूरत कार में पड़ जाए या मान लीजिए आप किसी छोटे डिवाइस को साफ़ करने के लिए पड़ जाए। ऑफ कोर्स आप घर वाली वैक्यूम क्लीनर तो यूज़ नहीं कर पाएंगे ना, है ना। तो दोस्तों आज का जो हमारा गैजेट है वो बेसिकली इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, जिसका नाम है बेसियस वायरलेस कार वैक्यूम क्लीनर। ये बेसिकली साइज़ में छोटा, पोर्टेबल और तो और ये वायरलेस होता है और ये आपको कार के इजीली अलग अलग कोने में सफाई कर सकता है और तो और आपके लैपटॉप्स भी क्लीन कर सकता है। तो है ना अमेजिंग सोल्यूशन दोस्तों। ऐसे ही अमेजिंग गैजेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।